दोस्तों, आप लोगों ने चाइनीज टेक कंपनी Xiaomi के बारे में तो सुना होगा, जो अपनी स्मार्टफोन की वजह से अभी दुनिया में नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड बन चुका है। दरअसल Xiaomi ने अपने मोबाइल फोन के लिए एक नई टेक्नोलॉजी को पेटेंट किया है, जिस टेक्नोलॉजी की मदद से एक आम इंसान भूकंप जैसे नेचुरल डिजास्टर को आइडेंटिफाई कर सकता है। पूरी दुनिया में एक साल में लगभग 20,000 भूकंप होता है, जिसमें से लगभग 60,000 लोग की जान जाती है। लेकिन Xiaomi की इस टेक्नोलॉजी से आप लोग मोबाइल फोन की मदद से भूकंप को आइडेंटिफाई कर सकते हो और किस टाइम पर भूकंप होगा उसके बारे में भी पता लगा सकते हो। Xiaomi की इस अर्थक्वेक वार्निंग टेक्नोलॉजी ने अभी तक चाइना में 35 भूकंप को सक्सेसफुली आइडेंटिफाई कर चुका है और Xiaomi ने इस टेक्नोलॉजी का नाम मेथड एंड इक्विपमेंट फॉर रियलाइजिंग सेस्मिक मॉनिटरिंग ऑफ मोबाइल डिवाइसेस दिया है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना।